तो दोस्तों स्वागत करता हूँ मेरी इस वीडियो में पिजन्स टाइप एंड देयर ट्रीटमेंट में। दोस्तों आज का टॉपिक क्या है कि कबूतर के जो खांसी हो जाती है या थोड़ा बहुत धसका हो जाता है, रात को छींक आती है, तो दोस्तों उस रिलेटेड में आज मैं वीडियो डाल रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों ने बहुत भाइयों ने कमेंट किया कि सर्दी की वजह से कबूतरों को जुकाम हो रहा है, बहने लग जाती है दोस्तों नाक और उनके खांसी हो जाती है। दोस्तों उसी के लिए मैं आपको एक अच्छा बताऊंगा रिलेटेड वीडियो। वैसे आप मेरी वीडियो और भी देख सकते हैं, उस वीडियो में मैंने इसके रिलेटेड में बताया हुआ है कि आपके कबूतरों को बिल्कुल भी ठंड नहीं लगेगी, उसके लिए आपको क्या करना है। तो दोस्तों मेरी इसी रिलेटेड में दूसरी वीडियो है, मेन इसकी दोस्तों एक खांसी के ऊपर है। तो सर्दी के लिए आप मेरी उस वीडियो को देख लीजिए दोस्तों मेरी मेन्यू में जाके। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है कि आपको दोस्तों सिप्लोक्स लानी है टैबलेट, सिप्लोक्स 250 250 mg की है, 250 mg की है दोस्तों। ये आपको दिखा देता हूँ दोस्तों मैं, सिप्लोक्स 250 दोस्तों, यह सिप्लोक्स 250 ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में अवेलेबल हो जाएगी। तो दोस्तों मैं बताता हूँ इसके अप्रोक्स रेट है दोस्तों, इसके दोस्तों अप्रोक्स रेट है तुम्हारे 21 रुपये 59 पैसे। दोस्तों आपको ये 18 रुपये में वो दे देगा, क्योंकि आप पूरा पत्ता लोगे इसका तो 18 रुपये में दे देगा। आपको क्या करना है कि दोस्तों ये टैबलेट एक निकाल लेनी है, एक निकालने के बाद आपको ये दोस्तों आधी आधी कर लेनी है। 125 mg में बट जाएगी दोस्तों जब आप इनको आधी आधी करोगे। चाहो तो आप 500 mg भी ला सकते हो, लेकिन दोस्तों 250 mg में से लेके आ रहा हूँ। 500 mg लाओगे फिर उसे 125 mg में मतलब आपको 4 भाग करने पड़ेंगे, और 500 mg के दोस्तों 4 भाग करने आपको बहुत ज़्यादा हार्ड पड़ जाएंगे। तो दोस्तों इसलिए 250 mg ले आए, उसे बीच में से तोड़ ले। तोड़ने के बाद एक कबूतर को सुबह दे और एक शाम को दे, आपको कबूतर बहुत जल्दी सही हो जाएगा। और जो आपके कबूतर को ठंड लग रही है उसके लिए भी बता देता हूँ कि दोस्तों आपको बादाम देने हैं कबूतर को। मैं अपनी पहली वीडियो में जैसे कहता रहता हूँ कि बादाम देने, और प्लस दोस्तों आपके जो कबूतर है तो दोस्तों उन्हें थोड़ा थोड़ा उड़ाते रहो। इस समय मौसम ऐसा चल रहा है कि आप उन्हें थोड़ा छेड़ते रहो, भड़काते रहो, तो दोस्तों आपके कबूतर बिल्कुल एकदम सही रहेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और जो आपको वीडियो अच्छी लगे, मेरे दिए हुए नुस्खे आपको काम आए, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।